लूफेंग का स्टार ईटिंग ग्रास अब से अर्थ के लिए एक गार्डियन का काम करने वाला है। तो इस ग्रीन पकोरा का नाम जीएलई है। वह ह्यूज एक्स डोजो का एक सदस्य है और स्पेशल एक्स डोजो के फाउंडर वॉय गोल्ड का डिसेंडेंट। उसकी कल्टीवेशन इमॉर्टल किंग की है और जब लूफेंग अर्थ पर नहीं था, ये अर्थ के लोगों को ह्यूमिलिएट करता था और खुद को डॉन समझने लगा था। बाद में लूफेंग आता है और केओस सिटी लॉर्ड से परमिशन लेता है और एक नया रूल पास करता है कि कोई भी लैंड के ह्यूमंस सी पर नहीं जा सकता और कोई भी आउटर इमिग्रेंट्स लैंड पर नहीं आ सकता। जो भी रूल ब्रेक करेगा उसका एक ही पनिशमेंट होगा और वह है स्टार ईटिंग ग्रास, क्योंकि अब एक इमॉर्टल किंग लिमिट को भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। उसके हाथ हो मौत। दोस्तों, अगर आपको ऐसे ही स्वॉलोड स्टार के रिगार्डिंग अपडेट चाहिए तो सब्सक्राइब कर लें।